हाँ जी, सत श्री अकाल जी सारिਆਂ ਨੂੰ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਬਣਾ ਰਹੇ ਕਾੜਾ ਦੁੱਧ ਦੇ ਵਿੱਚ। मैं 1 ਕੱਪ ਦੁੱਧ ਦਾ ਲਿਆ, ਕੱਪ ਆਪਾਂ ਨੇ ਮਿਣ ਕੇ 1 ਪਾਇਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ मैं ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਾਉਂਗੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਦਿਖਾ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਮਗਜ ਲਏ 1 ਚਮਚ, 1 ਚਮਚ ਛੋਟਾ ਖਸਖਸ ਦਾ, ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਸੌਂਫ ਲਈ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਲੱਠੀ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਥੋੜੀ ਦਾਲਚੀਨੀ ਹੈ ਜੋ ਪੀਸੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੇ थोड़ी जी आप काली मिर्च लई है। उस तो बाद आप छोटी वड्डी इलायची लई है, 3-4 लौंग लए है, तो थोड़ा जिहा अपने अदरक लिया। तुसीं अपने हिसाब नाल इहनूं घट जां वध पा सकदे हो दुध के हिसाब नाल। तो मैं ये चीज़ां पा के ते आपां काढ़ा बनाउणे आ। जिहड़ियां कोई होर चीज़ां पैणीआं वो भी आपां तुहानूं नाल दी नाल दस्सी जावांगे। इहदे नाल आपां थोड़ा जिहा इन्हां नूं पीस के जे ते फिर आपां दुध दे विच पावांगे। हाँ जी, आपां जिद्दां मगज नूं भी थोड़ा दरदरा जा कुट जे लिया, पीस लिया। थोड़ा जिहा जिहड़ा अदरक है उहनूं भी थोड़ा जिहा मतलब मैश जिहा कर लिया। तो ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਇਲਾਇਚੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਥੋੜਾ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੁੱਟ ਕੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣਾ। ਇਹਦੇ ਵਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਵਾਂਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੇ ਦੁੱਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦੇਣਾ। ਚਮਚੇ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਥੋੜਾ ਘੋਲ ਦੇਣਾ। ਤੇ ਆਪਾਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈ ਆਪਾਂ ਸਲੋ ਦੇ ਤੇ ਹੀ ਕਰਾਂਗੇ। गैस बिल्कुल स्लो करके हल्का हल्का इनू उबाला दवावांगे, ताकि इन्हां सारियां चीज़ों का जिहड़ा विचों भी मतलब रस निकलना एक तरह नाल वो ठीक ढंग नाल निकल जाए। हाँ जी, अपने दुध नूं चंगी तरीके नाल उबाला आउणा शुरू हो गया। तो उस तो बाद आप एक चीज़ इहदे विच होर भी आपां बाद विच पावांगे, धागा मिश्री। इहनूं तुसीं थोड़ा जिहा पीस लैना। मैं खंड का यूज़ नहीं कर रही हाँ, मैं ये धागा मिश्री पा रही हूँ, क्योंकि धागा मिश्री वैसे भी साड़ी सेहत वास्ते बहुत वधिया और बच्चों के सेहत लई तो बहुत ज़्यादा वधिया हैगी आ। और मैं कहनी खंड की थां ते तुसीं धागा मिश्री ये पाओगे तो ज़्यादा वधिया, ये बहुत ज़्यादा बेनीफिट देगी। आप ये थोड़ी जी पावांगे हल्दी, बिल्कुल थोड़ी जी, क्योंकि हल्दी तुहानूं पता ही है साडी सेहत लई बहुत ज़्यादा वधिया। साडी जदों कोई सट वगैरह लग जाती है तो आप नॉर्मली कहने कि हल्दी वाला दुध पी लो, साडे अंदर नूं मतलब शरीर नूं अंदरों हील करती हैगी है ये। हाँ जी, देखो दुध बहुत वधिया कढ़ रहा है, सारियां चीज़ों के फ्लेवर है जिहड़े दुध दे विच आ गए लगभग। इस तो बिना आप एक चीज़ होर करनी आ। आपने 1 चमच बेसन लिया तवे के उपर, इदां ही ये घिओ वगैरह कुछ नहीं पाना, इदां ही इनू जस्ट थोड़ा जिहा चिर इनू भुनना। जो थोड़ा जिहा कलर चेंज हो गया फिर आप इनू भी दुध दे विच पा देवांगे। तो ये आप सारा स्लो गैस करके ही करना, इनू तेज़ आंच ते नहीं पकाना। हाँ देखो बेसन अपना हो गया ब्राउन जा, तो उस तो बाद आप इनू भी दुध दे विच पा देंगे। आप इन्हें घोल देना चंगे तरीके नाल, ते आप इन्हें 2 मिनट होर पकावांगे दुध नूं। ते आप गैस आ जिहड़ा फ्लेम आप स्लो ही रखनी आ, इनू तेज़ नहीं करना। हाँ जी, देखो इनू चंगे तरीके नाल वाला आ गया और बेसन भी इहदे विच वधिया अपना घुल गया हैगा दुध दे विच। बेसन आपां तां करके पाया क्योंकि सर्दी जुकाम दे विच बेसन आ जिहड़ा साडी सेहत लई बहुत ज़्यादा जरूरी आ, बहुत ज़्यादा इहदा फायदा हुंदा साडी सेहत दे लई, और ये खंघ जुकाम तो बहुत ज़्यादा राहत दिंदा। फिर इस दुध नूं बस आपां थोड़ा टाइम आपां गैस कर देवांगे बंद। उस तो बाद आप इनू ढक के रखना हैगा, और जिन्ना चिर ये थोड़ा जिहा हल्का जिहा कोसा नहीं रह जाता, हल्का जिहा गर्म। हाँ जी, देखो ये हल्का जिहा ठंडा हो गया। हुण इनू आपां छाण के ते इनू रात नूं पी के ते पै जाओ, सुबह तक तुहाडा खंघ जुकाम बहुत ज़्यादा हद तक ठीक होया होऊगा। और ये चीज़ां आपां पहलां खुद वरतियां, आपां फिर तुहानूं दस रहे हैगे आ। एक बारी तुसीं इनू जरूर करके देखियो। वीडियो देखने लई तुहाडा बहुत बहुत धन्नवाद। जे पसंद आवे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करियो। धन्नवाद जी।